तो बिग बैश लीग में कल को जो 43वां मुकाबला खेला जाना उसका पिच रिपोर्ट, मौसम की जानकारी, ड्रीम 11 टीम के लिए बल्लेबाज, ड्रीम 11 टीम के लिए गेंदबाज, मैच प्रेडिक्शन और पॉसिबल प्लेइंग 11 दोनों टीमों की सारा कुछ लेकर आए आपके लिए इस वीडियो में। क्रिकेट की हर जानकारी सबसे पहले पाने के लिए सब्सक्राइब करें क्रिक स्टार और हिट करें नोटिफिकेशन बेल को। आगे बढ़ने से पहले आपको एक ही रिक्वेस्ट करते हैं, प्लीज़ वीडियो को शेयर जरूर कर दिया करो। व्हाट्सएप, फेसबुक, ट्विटर, इंस्टाग्राम सब जगह पर प्लीज़ वीडियो को शेयर कर देना। तो ये मुकाबला खेला जाएगा होबर्ट हरिकेन्स और एडिलेड स्ट्राइकर टीम के बीच, और ये मुकाबला 19 जनवरी को यानी कि कल को अरोरा स्टेडियम लॉन्सटन में खेला जाएगा। और ये मुकाबला इंडियन समय के अनुसार सुबह 9:15 पे शुरू हो जाएगा। इससे पहले इस ग्राउंड पे बिग बैश लीग 2019-20 सीजन का एक मुकाबला खेला जा चुका है, जिस मुकाबले में पहले बल्लेबाजी करने वाली टीम जीती थी। और अगर बात करें पेस बनाम स्पिन की, तो यहाँ पर तेज गेंदबाजों ने 8 विकेट चटकाए। स्ट्राइक रेट 9.37, इकॉनमी रेट 5.60। स्पिनर गेंदबाजों ने यहाँ पर कोई भी विकेट नहीं चटकाया है। स्ट्राइक रेट 0 है और इकॉनमी रेट है 7.0। तो यहाँ पर अगर देखें तो तेज गेंदबाज यहाँ पर बहुत असरदार रहते हैं और स्पिनर गेंदबाजों के लिए कुछ भी नहीं है इस पिच पे। और अब आपको दिखाते हैं यहाँ पर बिग बैश लीग 2018-19 सीजन यानी कि पिछले सीजन में यहाँ पर 2 मुकाबले खेले गए थे, जिसमें से पहले गेंदबाजी करने वाली टीम दोनों मुकाबले जीती थी। इस साल देखो यहाँ पर एक ही मुकाबला खेला गया, तो इसलिए जो हाई स्कोर एवरेज स्कोर वाले वो आंकड़े नहीं हैं, तो इसलिए हम आपको पिछले साल के आंकड़े दिखा रहे हैं। तो यहाँ पर पिछले साल बिग बैश लीग 2018-19 सीजन में एवरेज स्कोर था 146 रन, सबसे बड़ा स्कोर बना था 170 रन, सबसे कम स्कोर बना था 103 रन, सबसे बड़ा चेस हुआ था 169 रन। और अगर बात करें पावर प्ले के आंकड़ों की, तो पावर प्ले में इस ग्राउंड पे एवरेज स्कोर है 52 रन, 4 विकेट गिरे हैं। और अब यहाँ पर बाउंड्रीज के बारे में बात कर लेते हैं। तो यहाँ पर स्ट्रेट और बैकवर्ड बाउंड्री 72.5 यार्ड की है, साइड बाउंड्री दोनों साइड पे 87.5 यार्ड की है। और अब बात करते हैं मौसम के बारे में। तो मैच के दिन मौसम रहेगा 27 डिग्री से लेकर 14 डिग्री तक, क्लाउडी रहेगा लेकिन बारिश नहीं होगी। और अब यहाँ पर टीम्स के बारे में बात करते हैं। तो होबर्ट हरिकेन्स टीम पॉइंट्स टेबल में नंबर 7 पे है। उसने 10 मुकाबले खेले हैं, 3 मुकाबले जीते हैं, 6 मुकाबले हारे हैं और 1 मुकाबला बेनतीजा रहा है। वहीं दूसरी ओर एडिलेड स्ट्राइकर्स टीम पॉइंट्स टेबल में नंबर 3 पे है। उसने 10 मुकाबले खेले हैं, 5 मुकाबले जीते हैं, 4 मुकाबले हारे हैं और 1 मुकाबला बेनतीजा रहा है। और इन दोनों टीमों के बीच बिग बैश लीग 2019-20 सीजन में यानी कि सीजन में कोई भी मुकाबला अभी तक नहीं खेला गया है। और अब आपको दिखाते हैं होबर्ट हरिकेन्स टीम की पॉसिबल प्लेइंग 11। तो आपकी स्क्रीन के ऊपर है, आप देख सकते हैं। मैथ्यू वेड हैं कप्तान और बेन मैकडरमोट हैं विकेट कीपर, और बाकी सारे खिलाड़ी जिनके नाम आप पढ़ सकते हैं। और अब आपको दिखाते हैं एडिलेड स्ट्राइकर्स टीम की पॉसिबल प्लेइंग 11। तो आपकी स्क्रीन के ऊपर है, आप देख सकते हैं। ट्राइवल्स हेड हैं कप्तान और बाकी सारे खिलाड़ी जिनके नाम आप पढ़ सकते हैं। और अब आपको दिखाते हैं इनफॉर्म बल्लेबाज। जेक वेदरलैंड 332 रन, जोनाथन विल 306 रन, फिलिप सॉलेट 196 रन। और अब आपको दिखाते हैं इनफॉर्म गेंदबाज। राशिद खान 16 विकेट, पीटर सेटल 11 विकेट, कुवैद अहमद 11 विकेट। और अब आपको दिखाते हैं पावर हिटर। क्लाइव रोज, इनका स्ट्राइक रेट है 175.56। तो ये थे इनफॉर्म बल्लेबाज, इनफॉर्म गेंदबाज और पावर हिटर ड्रीम 11 टीम के लिए। और अब बारी है मैच प्रेडिक्शन की। तो मुझे लगता है ये मुकाबला एडिलेड स्ट्राइकर्स टीम जीतेगी। तो ये था इस वीडियो में। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा इसको लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए, शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए।